हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में आप लोग रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। आपका फ़ोन का जो रिंगर है, जो यहाँ पर लाउड स्पीकर है, वो आपके फ़ोन में काम नहीं कर रहे। कॉल वगैरह आ रहा है तो आपका फ़ोन जो रिंग नहीं हो रहा है। नोटिफिकेशन आने से भी आपके फ़ोन में कोई भी साउंड वगैरह नहीं आ रहा है, या आपके फ़ोन में जो कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। तो कैसे आप लोग जिस रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा नीचे ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको जो वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए ऑप्शंस मिलेंगे, इन सब को आपको फुल कर देना है, क्योंकि अगर ये सब जो है लो होंगे तो आपका जो है वीडियो प्ले करने से भी साउंड नहीं आएगा, अलार्म का साउंड, रिंगटोन, नोटिफिकेशन कुछ भी नहीं आएगा। तो इन सबको जो आपको ऐसे करके एकदम से फुल करके रखना है। फुल करने से आपका जो रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर रिंगटोन पे क्लिक करके किसी भी एक रिंगटोन को जो है सेट करवा लेना है। यहाँ पर से नोटिफिकेशन टोन को भी आप लोग यहाँ पर से क्लिक करके दूसरा नोटिफिकेशन सेट कर लीजिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एडवांस ऑप्शंस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिए। और यहाँ पर अगर इन सब का साउंड नहीं आ रहा है, टच साउंड वगैरह, तो यहाँ पर से आप लोग इन सबको ऑन ऑफ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर से एकदम ऊपर जो ऑप्शन है डू नॉट डिस्टर्ब का, अगर ये ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है, क्योंकि ये ऑन रहने से भी आपका रिंगर काम नहीं करेगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में रिंगर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।